ठंडी रात थी। ट्रेन हवा चीरती हुई अंधेरे जंगलों को पार कर रही थी। डिब्बे के कोने में बैठा मैं बमुश्किल सो पा रहा था। खिड़की से बाहर गिरते पानी के झरने जैसा सफेद धुआं उड़ रहा था और हर स्टेशन पर आवाजों की गूंज सुनाई देती थी। तभी एक अजीब सी ठंड मेरे पैरों तक रेंगने लगी, जैसे कोई बर्फ का टुकड़ा धीरे धीरे रिस रहा हो। मैंने आंखें खोली तो सामने वाली सीट पर एक औरत बैठी थी। उसकी सिलहूट धुंधली थी, चेहरा अंधेरे में छिपा था। उसके लंबे बाल खुले हुए थे जो हवा में लहरा रहे थे। उसने मेरी तरफ देखा और हल्के से मुस्कुराई। उसकी मुस्कान में कुछ खौफनाक था, मानो वह मेरी खाल तले तक देख रही हो। मैंने घबराते हुए पूछा, माफ कीजिए, आप कहां जा रही हैं? उसने धीमी आवाज में कहा, जहां मुझे बुलाया गया है। उसकी आवाज में अजीब सी खुरखराहट थी जो मेरी रीढ़ की हड्डी को कंपा देती थी। मैंने उससे बातचीत बंद करने की कोशिश की, लेकिन मेरी आंखें उससे हट ही नहीं पा रही थीं, जैसे कोई अदृश्य धागा मुझे उसकी तरफ खींच रहा हो। कुछ देर बाद ट्रेन एक सुनसान स्टेशन पर रुक गई। बाहर से सिर्फ जंगल की सन्नाटा और हवा के सनसनाने की आवाज आ रही थी। अचानक वह औरत उठ खड़ी हुई और खिड़की की तरफ जाने लगी। नहीं, मैं डर से चिल्लाया, वहां मत जाओ। लेकिन मेरी चेतावनी अनसुनी रह गई। उसने खिड़की खोली और रात के अंधेरे में छलांग लगा दी। मैं दौड़कर खिड़की के पास पहुंचा और नीचे देखा, लेकिन कुछ नहीं था, सिर्फ पटरियों पर टिमटिम करती हुई लाल बत्तियां। जैसे ही मैंने पीछे मुड़कर देखा, वह औरत मेरे सामने खड़ी थी। उसकी आंखें लाल हो रही थीं और चेहरे पर एक विकृत मुस्कान फैल रही थी। मेरी चीख गले में ही अटक गई। वह औरत धीरे धीरे मेरी तरफ बढ़ने लगी और जैसे ही उसने मेरा हाथ छूने की कोशिश की, हवा में एक तेज झोंका आया और उसकी लाश हवा में घुलकर गायब हो गई। ट्रेन चल पड़ी और धीरे धीरे स्टेशन की आवाज दूर होती गई। मैं उस डिब्बे में अकेला रह गया था, डर से कांपते हुए। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि अभी हुआ क्या था, लेकिन एक बात तो तय थी, मैं उस रात को कभी नहीं भूलूंगा। उस रात के बाद से मुझे अक्सर रात में वह औरत दिखाई देती है, खिड़की के बाहर खड़ी, उसी विकृत मुस्कान के साथ मेरी तरफ देखती हुई। मैं जानता हूं कि वह कभी नहीं जाएगी। वह हमेशा मेरा पीछा करती रहेगी, रातों की नींद हराम करती रहेगी। बस यही मेरी जिंदगी बनकर रह गई है, चुड़ैल का शिकार बनकर, हवा में ही डर से सिसकता हुआ।